ऑफिस पहुंचने ओके, इस वाले हैं। वीडियो को अभी एंड तक तक देखना, हम मजा दोनों आने तैयार वाला नहीं हुए है। हैं। ये क्या? टूथपेस्ट जल्दी से कंकाल ब्रश कहाँ कर से लो। निकाला है? फटाफट नहा लो अब। भाई साहब उसको नहला रहा है। बोल जा बब्बा जी। पानी ठंडा है जी। ऑफिस जा रहा है भाई, टैर पे बैठ गया भाई, कंकाल को भी बैठना पहना रहा है। ये रहा ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट। आओ। सॉरी वो हड्डी तुम ऑफिस नहीं आ सकते। क्यों सर? तुम्हारी वीडियो अच्छी लोग लगी तो शेयर लाइक नहीं कमेंट करते। शेयर सब करते हैं ना। शेयर कर दो।